असलमैकम दोस्तों आपने हमारी इस नमकीन प्याज गोश की रेसिपी को बेहद सराह बेहद पसंद किया लेकिन आज इससे भी बेहतरीन और इससे भी मज़ेदार इससे कई गुना मज़ेदार चिकन नमकीन प्याज गोश की रेसिपी हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं बहुत ही कम ऑयल में तो ये देखिए दोस्तों माशाल्लाह से इतनी लाजवाब आप एक दफ़ा बनाइए उंगलिया इनशा आप इसके साथ बार बार चाटने पर मजबूर हो जाएंगे इतनी मज़े की रेसिपी है बहुत ही ऑयल में और जो मरीज़ लोग हैं जो ऑयल को ज़्यादा पसंद नहीं करते तो वो लोग भी इस रेसिपी को करेंगे पसंद तो हमने लिए तकरीबन 900 ग्राम हमने चिकन के लेग वाले पीसेस लिए चार पीसेस लिए आप वोल चिकन भी ले सकते मुकम्मल चिकन का भी आप बना सकते इसी तरीके से तो नौ ग्राम हमने चिकन लिए आप एक किलोग्राम चिकन भी ले सकते तो चार अद पीस हमने लिए कोई बर्तन लेंगे पतीला लेंगे तो हमने जो चार पीसज़ लेग के पीसिस थे ये हमने डाल दिया और इसके साथ ही हम इसमें चार कप पानी यानी एक लीटर पानी डाल दिया और इसके साथ एक चाय वाली चम्मच यानी एक टीस्पून हमने सॉल्ट नमक एक ऐड किया नमक और गार्लिक लहसन एक टेबलस्पून इसका हमने पेस्ट इसमें शामिल किया है और इसके साथ ही दो दद ओनियन यानी दो अद मीडियम साइज़ के ओनियन प्याज ये इस तरह हमने खाली इसको छिलके हटाया और ये इसमें रख दिया और इसको कम से कम 10 से 12 मिनट के लिए मीडियम आंच पे हम इसे मीडियम फ्लेम पे इसे बॉईल करेंगे तो ये देखिए दोस्तों इसको तकरीबन 12 मिनट हो गए हमने इस चिकन को मीडियम आंच पे इसको बॉईल किया है तो ये देखिए तकरीबन हमारा चिकन जो है सिक्सटी परसेंट साठ परसेंट हमारा चिकन गल गया और अब इस यखनी से हम इस चिकन को आउट कर लेंगे और साथ ही जो प्याज थे दो अदद प्याज थे हम उसको भी निकाल लेंगे और इसकी चिकन की यखनी हमने कर लिया अलीहदा से बॉल में हमने डाल लिया अच्छा ये देखिए दोस्तों ये दोदद जो हमने प्याज बॉयल किए थे इसके साथ ही हमने पाँच अदद मिर्चे इस तरह काट लिए सब्ज़ मिर्चे ये हम डालेंगे जूसर में इसको ग्राइंड करेंगे अच्छी तरह से इसका पेस्ट बनाएंगे तो ये देखिए दोस्तों माशाल्लाह से इसका एकदम स्मूथ किस्म का पेस्ट बन गया है तो इसको रखेंगे साइड पे हम हम लेंगे एक पतीला बर्तन लेंगे सबसे पहले हम इसमें डालेंगे कुकिंग ऑयल तो आधा कप 120 ग्राम हमने कुकिंग ऑयल डाला है जैसे ही थोड़ा सा कुकिंग ऑयल गरम हो जाता है तो जो पीसेस हमने बॉयल किए थे लेग पीसेज अगर आप मुकम्मल चिकन को भी बनाना चाहें तो बना सकते अच्छा ये चारों के चारों पीसेज हमने इसमें डाल दिए और ये चम्मच का इस्तेमाल बहुत कम करेंगे वरना ये चिकन हमारे टूट जाएंगे तो इस तरीके से जिस तरीके से आपको नज़र आ रहा है वीडियो में तो दो मिनट तक हमने ये ऑयल में चिकन को फ़्राई किया और दो मिनट बाद आफ्टर टू मिनट टू मिनट हमने फ्राई किया चिकन और आफ्टर टू मिनट हम ऐड करेंगे इसमें जो ये आ, चिली और ओनियन का पेस्ट है यानी प्याज़ और मिर्चों का पेस्ट तो ये हमने शामिल किया और बहुत ही आहिस्ता आहिस् बहुत ही तरीके से चमच का हम यूज़ करेंगे इस्तेमाल करेंगे ज़्यादा चमच को बेदर हमने इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना वरना चिकन हमारे टूट जाएंगे फिर मज़ा नहीं आएगा मज़ा तो आएगा लेकिन इसकी लुक अच्छी नहीं होगी तो ये देखिए दोस्तों बहुत ही तरीके से हम तकरीबन पाँच मिनट तक इस प्याज़ वाले पेस्ट में इस चिकन को हमने पकाना है तो फाइव मिनट तक हमने इसको पका लिया है पेस्ट के साथ और उसके बाद हम चिकन की यखनी जो जिसमें हमने चिकन बॉईल किया था तो दो कप हमने यखनी इसमें ऐड की है और तकरीबन चार मिनट तक हम इसे ढके कवर करके रखेंगे और बॉईल करेंगे तो ये देखिए दोस्तों इसको मज़ीद हो गए चार मिनट तो इस स्टेज पे हमने लिए दही योगर्ट लिया है तकरीबन दो ग्राम हम इसमें टोटल दही डालेंगे दही को अच्छे तरीके से हमने पेंट लेना है और दही हमने शामिल की और बिल्कुल हल्की आज से इसे हम इसमें मिक्स करेंगे अच्छा ये याद रखिएगा कि जिस टाइम दही हम शामिल कर रहे हैं तो उस टाइम आपने चूल्हे को बिल्कुल एकदम या बंद कर लेना है या आपने बिल्कुल स्लो कर लेना है वरना दही बहुत जल्दी पड़ जाता है तो इस स्टेज पे हमने नमक चेक किया तो नमक थोड़ा सा कम था तो आधा चम्मच चाय वाली चम्मच हमने नमक का शामिल किया यानी हाफ टी स्पून हमने साल्ट का मजीद इसमें ऐड किया है और अब मजीद इसे हम पाँच मिनट इस तरह मीडियम आंच पे पकाएंगे तो हमारा ये चिकन माशाल्लाह से बिल्कुल रेडी है तो इसको टोटल मज़ीद पाँच मिनट हो गए जब से हमने इसमें दही ऐड किया था तो अब हमने इस तरह बारीक कटी हुई लेमन और जुलियन साज़ में कटी हुई अदरक और इस तरह छोटी छोटी एक इंच के टुकड़ों में कटे हुए हरी मिर्चें ये लिए और इसको हमने बिल्कुल स्लो फ्लेम पे हल्की आंच पे हमने इसको पाँच मिनट के लिए रखना है ढक्के कवर करके तो दोस्तों पाँच मिनट बाद हम चूल्हा इसके नीचे बंद कर लेंगे फ्लेम को ऑफ कर लेंगे और मजीद दो से चार मिनट के लिए इसको ढक्के कवर करके रख लेंगे तो यह देखिए दोस्तों माशाल्लाह से बिल्कुल बेहतरीन आसान और मज़ेदार लजीज किस्म का चिकन नमकीन प्याज गोश बिल्कुल रेडी है दोस्तों जैसा कि आपको पता है ये हमारी मेड ये रेसिपीज़ है ये वाली नमकीन तो बहुत से लोगों ने कॉपी किए सब ने सबकी वीडियो को पसंद किया इनशाला ये वाली वीडियो बनाई इन शह सारे याद रखेंगे बहुत ही कम ऑयल में बहुत ही बेहतरीन शोरबे के साथ इंशाल्लाह बनाइए उंगलियाँ चाटने पर आप मजबूर हो जाएंगे तो दोस्तों अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में अपनी से ज़रूर आगा करें और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए शुक्रिया हाफ़